ओके गाइस, सो वेलकम टू यूट्यूब शॉर्ट्स। तो आज हम लोगों ने बिल्ड किया 3060 का। तो राहुल भाई, हम लोगों ने क्या इसमें ये कंपोनेंट्स यूज किया? इसके अंदर देखो 5900X प्रोसेसर डाला है, B50 का टोमोक मदरबोर्ड है, MSI का 70,000 रुपीज का ये पड़ा है किट। इसके अंदर 16 GB का 3600 मेगास का रैम है, टोटल 32 GB है। ये पड़ता है अपने को 18,500 रुपीज का। बाद में 500 GB SSD है 980, ये पड़ता है अपने को 6,000 रुपीज का। 3060 का ग्राफिक कार्ड है, ये पड़ता है अपने को 71,000 रुपीज का। कलरफुल का 3 फैन वाला ग्राफिक कार्ड है। डीपकूल L240 का लिक्विड कूलर है, ये पड़ता है 5,500 रुपीज का। RM750X का पावर सप्लाई फुली मॉड्यूलर, ये पड़ता है 10,400 रुपीज का। बाद में ये लियन ली मैश 2 है, ये पड़ता है अपने को 6,500 रुपीज का। थैंक यू का मॉनिटर है PD3200U, ये पड़ता है अपने को 55,000 रुपीज का। पीसी बिल्ड हुआ है टोटल 2,57,250 के अराउंड टोटल पूरा पीसी बिल्ड है। तो गाइस, अगर आपको राइट सोल्यूशन से बिल्ड करना रहेगा तो उनका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, तो उनको जरूर कांटेक्ट कीजिए और राहुल भाई को मेनली व्हाट्सएप कीजिए। तो गाइस, ये था पूरे वीडियो के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।